दोस्तों अगर आपको बहुत ही ज़्यादा खांसी की शिकायत रहती है, चाहे वो बहुत दिनों से हो या फिर वो बहुत ही ज़्यादा पुरानी हो, सूखी खांसी हो या फिर गीली खांसी हो या फिर वो कफ वाली खांसी हो, और दोस्तों ऐसे में अगर आप बहुत सारे मेडिसिन ले लेके परेशान हो चुके हैं और आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही है, तो दोस्तों ऐसे में आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताने वाला हूँ जिससे कि आपके अंदर चल रही लगातार खांसी, चाहे वो किसी भी प्रकार की क्यों ना हो, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और दोस्तों आपको इसका एक खुराक के अंदर और पहले दिन से ही आपको इसका बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। तो हाय एवरीवन, मेरा नाम है किशन कुमार और मैं एक आयुर्वेदा एक्सपर्ट हूँ। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों इस होम रेमेडी में आपको एक पाउडर बनाना होगा अपने घर पे ही। तो इसके लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत पड़ने वाली है काली मिर्च यानी ब्लैक पीपर की। दोस्तों काली मिर्च में एक पेपरिन नाम का कंपाउंड पाया जाता है जिसमें कि बहुत ही ज़्यादा औषधीय गुण पाए जाते हैं। दोस्तों काली मिर्च में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ भी बहुत ही ज़्यादा पाई जाती है जो कि हमारे गले में आई हुई सूजन को कम करता है। दोस्तों इसके अलावा भी काली मिर्च जो है इसमें आयरन, जिंक, मैग्नीशियम, पोटेशियम, विटामिन ए जैसे कई तरह के न्यूट्रिएंट्स यानी कि पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और हमारे खांसी को कम करने के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। दोस्तों काली मिर्च का सेवन करने से ये हमारे छाती में जमी हुई कफ को बाहर निकालता है, चेस्ट कंजेशन को दूर करता है, हमारे गले से बलगम को बाहर निकाल देता है। तो ऐसे में खांसी में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। दोस्तों इसके बाद में आपको लेनी होगी सौंठ यानी कि सूखी हुई अदरक। दोस्तों इसमें बहुत ही ज़्यादा एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे गले में आई हुई सूजन को दूर करता है। और जब हम ज़्यादा खांसते हैं तो खांसते खांसते हमारे गले में खराश आ जाती है, गले में खिंचखिंचाहट होने लगती है। तो ऐसे कंडीशन में ये जो अदरक है यानी सूखी हुई जो अदरक है, ये जो सौंठ है, ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। हमारे गले से बलगम को निकालती है, हमारे चेस्ट कंजेशन को दूर करती है और हमारे छाती से कफ को निकालने का काम करती है। और ऐसे में ये हमारी खांसी के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। दोस्तों इसके बाद में आपको लेनी होगी लौंग। दोस्तों लौंग भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है हमारे हेल्थ के लिए और इसके अलावा खांसी में, सर्दी में, ज़ुकाम में लौंग का बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दोस्तों लौंग का सेवन करने से ये हमारे गले में आई हुई खराश को, गले के दर्द को दूर करता है, गले के इन्फेक्शन को भी दूर करता है और खांसी में बहुत ही ज़्यादा राहत देता है। दोस्तों इसमें भी बहुत ही ज़्यादा एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो कि हमारे गले में आई सूजन को दूर करता है और गले के इन्फेक्शन को भी दूर करने के काम लौंग करता है। और दोस्तों इसके अलावा भी लौंग जो है ये आपके छाती से कफ को, बलगम को बाहर निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो आप लौंग को ले सकते हैं। दोस्तों इसके बाद में आपको ज़रूरत पड़ने वाली है दालचीनी की। दोस्तों दालचीनी जो है ये हमारे हेल्थ के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है ये आप सभी को पता है। कई तरह के बीमारियों में दालचीनी का यूज़ किया जाता है, जैसे कि डायबिटीज़ हो गए, शुगर लेवल को कंट्रोल करना हो या फिर हमारे बॉडी से कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करना हो, और भी कई तरह की जो प्रॉब्लम्स है, बीमारियां हैं, उनमें दालचीनी का बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दोस्तों ऐसे में दालचीनी जो है इसमें भी बहुत ही ज़्यादा एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो कि हमारे सूजन को कम करता है और हमारे छाती में जमी हुई कफ को बाहर निकालता है। हमारे गले से बलगम को निकालने के लिए दालचीनी भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और खांसी को कम करने के लिए दालचीनी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो ऐसे में आप दालचीनी ले सकते हैं। दोस्तों इसके बाद में आपको ज़रूरत पड़ने वाली है छोटी इलायची की। दोस्तों छोटी इलायची की बात करें तो ये भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, हमारे डाइजेशन के लिए भी फ़ायदेमंद होता है और सर्दी, खांसी, ज़ुकाम में इसका भी बहुत अच्छा लाभ देखने को मिलता है। दोस्तों ये जो इलायची है ये हमारे छाती में जमी हुई कफ को बाहर निकालने के लिए और बलगम को बाहर निकालने के लिए, चेस्ट कंजेशन को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो ऐसे में आप इलायची ले सकते हैं। दोस्तों इसके बाद में आपको एक और चीज़ की ज़रूरत पड़ने वाली है, वो है बड़ी वाली मिश्री। छोटी वाली मिश्री नहीं, बड़ी वाली मिश्री। दोस्तों ये बड़ी वाली मिश्री जो है इसको चूसने से भी हमारी खांसी जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो ऐसे में आप बड़ी वाली मिश्री ले सकते हैं। ये हमारे हेल्थ के लिए भी फ़ायदेमंद है और हमारे खांसी को ठीक करने के लिए भी बड़ी वाली जो मिश्री है बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो दोस्तों अब मैं आपको इनकी क्वांटिटी बता देता हूँ कि कितनी मात्रा में आपको लेनी होगी। तो दोस्तों आपको इन सभी को आधे आधे कप लेना होगा और किसी भी मिक्सर ग्राइंडर में पीसकर इनका पाउडर बना लीजिए और एक एयर टाइट कंटेनर में डाल लीजिए। अब इसका सेवन कैसे करना चाहिए ये मैं आपको बताता हूँ।
दोस्तों 1 गिलास गर्म पानी में आपको इसकी 1 चम्मच की जितनी मात्रा मिलानी है और दिन में 3 बार सुबह शाम दोपहर आपको लेनी है। अगर आपके पास दूध अवेलेबल है तो 1 गिलास गर्म दूध में भी इसकी 1 चम्मच को डालकर दिन में 3 बार सेवन कर सकते हैं। और दोस्तों इसका सेवन जो है वो आप लगभग 7 दिनों तक कर सकते हैं या फिर 1 महीने तक भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और दोस्तों आपको पहले दिन से ही इसकी एक खुराक के अंदर आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपके अंदर चल रही किसी भी तरह की कोई खांसी क्यों ना हो, वो बहुत ही जल्द आराम होने लगेगी। और आप इसे लगातार 7 दिनों तक चला लीजिए, आपकी जो खांसी है वो बहुत जल्द कम हो जाएगी और आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।